हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई अच्छी चल रही होगी। मैं स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल एमए एजुकेशन में। आज मैं बता रहा हूँ आपको मेटल और एसिड का रिएक्शन के बारे में। देखिए, मेटल और एसिड को जब हम रिएक्शन कराते हैं तो हमें प्राप्त होता है सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस। ठीक है, यानी कि उसे हम हिंदी में कह सकते हैं धातु और अम्ल को जब हम अभिक्रिया कराते हैं तो अभिक्रिया कराने के बाद हमें लवण और हाइड्रोजन गैस मिलेगा। ये मेटल है और ये आपका एसिड है, यानी कि मेटल आपका धातु हो गया और एसिड आपका अम्ल हो गया। तो धातु और अम्ल को जब हम रिएक्शन कराते हैं तो रिएक्शन करने पर हमको लवण प्राप्त होता है ना। लवण प्राप्त होता है, या लवण यानी कि आप इसे नमक कहेंगे, और हाइड्रोजन गैस। तो यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि हाइड्रोजन गैस का जो एरो है वो एरो आपका ऊपर की ओर लगा हुआ है, यानी इससे मालूम चला कि हाइड्रोजन गैस निकल रहा है, यानी हाइड्रोजन गैस आउट हो रहा है। ठीक है ना। तो यहाँ पर हमें एग्जांपल दिया है कि ये मेटल में हम जिंक ले लिए, यानी धातु में हम जिंक ले लिए, और अम्ल में हम H2SO4 ले लिए, यानी कि डाइल्यूट H2SO4। इसे पतला किया हुआ है, जो कॉन्सेंट्रेटेड जो होता है, यानी सांद्र जो होता है, उसे कुछ पानी मिलाकर उसके पावर को, उसकी क्षमता को कम किया जाता है। तो इस तरीके से इसे हम डाइल्यूट H2SO4 कहेंगे, यानी तनु H2SO4। ठीक है, इसे हम तनु कहेंगे, डाइल्यूट को तनु कहते हैं। तो देखिए, अब यहाँ पर जो जिंक और H2SO4 के बीच जो रिएक्शन हो रहा है वो साफ तौर पे यहाँ पे ये है कि ये जिंक है और ये सल्फेट है। जिंक क्या करेगा, जिंक सल्फेट के साथ रिएक्शन करने के बाद यहाँ पर जिंक और सल्फेट, जिंक सल्फेट बनाएगा। ठीक है ना, जो कि आपका लवण हो जाएगा, यानी कि सॉल्ट हो जाएगा। ठीक है ना, और बच जाएगा आपका ये H2 गैस। तो H2 गैस बाद में इधर आपका आउट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, इसे हमने प्रैक्टिकली यानी एक्सपेरिमेंटली इसे हम कैसे शो करेंगे, कैसे दिखाएंगे कि हाइड्रोजन गैस आउट हो रहा है। तो कैसे आउट हो रहा है, यानी किससे रिएक्शन हो रहा है। तो हमने तो पहले ही रिएक्शन यहाँ पर लिख दिया कि जिंक और H2SO4 है, यानी सल्फ्यूरिक एसिड, दोनों आपस में रिएक्शन करने के बाद जिंक सल्फेट बना रहा है, हाइड्रोजन गैस आउट हो रहा है। तो देखिए, हमने यहाँ पर एक कोशिश किया है बहुत ही अच्छा फिगर बनाने का। ये देखिए, ये आपका सारा एपरेटस यहाँ पे मौजूद है, जो इसमें आपका स्टैंड है, ये आपका परखनली है। इसे हम कॉर्क से इस परखनली को हम कस देंगे, है ना, चूँकि इससे जो बाहर से हवा ना आए और अंदर से कोई जो चीज़ गैसें निकले वो बाहर लीक ना हो, तो इसे हम रबर कॉर्क कहते हैं। अब यहाँ पर देखिए, ये जो नली बनी हुई है, ये एक ग्लास नली होती है, ग्लास ट्यूब होती है, जिसे हम निकास नली कहते हैं। और ये सीधा आपका यहाँ पर एक बड़े बर्तन में, यानी बड़े बिकर में एक साबुन का हम विलियन लेंगे, जिसे हम सोप सॉल्यूशन कहते हैं। और ये जो नली है ये सोप सॉल्यूशन से ठीक उतनी ही डूबी रहती है जितनी उसके मुंह पर एकदम उसका लेवल बना रहता है, ताकि अगर इससे रिएक्शन करने के बाद जो यहाँ से आप ये देख रहे हैं ग्रीन कलर का एरो मैंने बनाया कि इस दिशा बता रहा है कि ये जो गैस निकल रहा है यहाँ से, ये इस दिशा होते हुए बाहर आ रहा है। तो ये पानी का जो लेवल है ये उतना ही है जितना इसका मुंह है, मतलब इसका जो इंड, इस ट्यूब का जो इंड हो रहा है, ताकि इससे आप हाइड्रोजन गैस निकलते हुए यहाँ से उसके बुलबुले नजर आएंगे। देखिए होता क्या है यहाँ पर, मैं पूरे तरह से इसे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, ये जो परख नली है इसमें सबसे पहले हम डाइल्यूट H2SO4 सबसे पहले यहाँ रखेंगे। अब डाइल्यूट H2SO4 में जिंक धातु के छोटे छोटे हम यहाँ पर टुकड़े डालेंगे। अब जिंक के छोटे छोटे टुकड़े डालने के बाद थोड़ी देर बाद क्या होगा, ये आपस में रिएक्शन करेंगे, यानी अभिक्रिया करेंगे। और अभिक्रिया करने के बाद इसमें से छोटे छोटे बुलबुले नजर आएंगे। तो ये जो बुलबुले आपको यहाँ पर बना हुआ यहाँ दिख रहा है, ये H2 गैस के बुलबुले होंगे। अब H2 गैस जाएगा कहाँ, H2 गैस सीधा इस नली, इस निकास नली से होते हुए सीधा यहाँ पर आपका इस सोप सॉल्यूशन, यानी कि साबुन का जो विलियन है उससे होते हुए यहाँ पर निकलेगा, यानी नली से निकलेगा, लेकिन उस सोप का जो सॉल्यूशन है, यानी साबुन का जो विलियन है उससे बाहर आएगा। तो बाहर आएगा तो उसके जो जाहिर सी बात है, जो साबुन के जो विलियन होते हैं उसमें झाग होते हैं, तो उसके शुरू वो जो बुलबुले हैं और ज़्यादा उसमें से निकलना स्टार्ट हो जाएगा। तो इससे मालूम ये चलेगा कि ये संकेत होगा ये बुलबुले कि आपका हाइड्रोजन गैस यहाँ से आउट हो रहा है, यानी निकल रहा है। अब जैसे ही आउट हो रहा है यहाँ से हाइड्रोजन गैस, तो हाइड्रोजन गैस यहाँ पर आपके एटमॉस्फेयर में निकल रहा है। तो एटमॉस्फेयर में आने के बाद क्या होगा, ये एक पॉप साउंड के साथ, है ना, यानी फटफट आवाज़ के साथ, कुछ इस तरीके से आवाज़ के साथ, ध्वनि के साथ बाहर आएगी और ये ऑक्सीजन से रिएक्शन करने के बाद ये जल जाएगा। ठीक है ना, क्योंकि जलने के लिए ऑक्सीजन का होना जरूरी है। तो यहाँ पर जल रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे हम एक कैंडल रखेंगे, यानी मोमबत्ती रखेंगे, और ये यहाँ पर बर्न हो जाएगा। तो इसका सारा जो एक्सपेरिमेंटल यहाँ पे जितने भी एपरेटस लग रहे हैं, ये इस बात को शो कर रहा है, इस बात को दिखा रहा है कि जब भी हम कोई धातु को हम किसी अम्ल के साथ रिएक्शन करते हैं तो उससे हाइड्रोजन गैस
निकलता है ना। तो हमने यहाँ पे डाइल्यूट H2SO4 लिया और जिंक के छोटे छोटे टुकड़े लिए। तो इसमें से जब हाइड्रोजन आउट हुआ यानी कि यानी कि H2SO4 और जो जिंक है दोनों आपस में रिएक्शन करने के बाद गैस आउट हुआ। साफ तौर पे यहाँ मैंने लिख दिया है कि जिंक जो कि है धातु है और तनु सल्फ्यूरिक अम्ल यानी H2SO4 इसकी अभिक्रिया के द्वारा हाइड्रोजन गैस जो कि H2 गैस है का जलना एवं पॉप की ध्वनि के साथ ये निकलना, इस बात को यहाँ पर पुष्टि करता है और जांच यहाँ पे पूरी तरीके से क्लियर हो जाती है कि जो हाइड्रोजन गैस आउट हो रहा है वो यहाँ से इस तरीके से रिएक्शन करने के बाद बाहर निकल रहा है। तो अगर हमने यहाँ पर देखिए जिंक को हमने H2SO4 के साथ रिएक्शन कराया। अब यहाँ पर और भी चीज़ें देख सकते हैं, जैसे कि जिंक धातु का आप HCl यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन करा सकते हैं, ठीक है ना। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन करने पर यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भी वही रिएक्शन होगा जो यहाँ पर रिएक्शन हुआ। यहाँ पर हम तनु ले लेंगे यानी कि यहाँ पर हम डाइल्यूट ले लेंगे और जिंक जो है क्लोरीन के साथ, ये जो जिंक है ये क्लोरीन के साथ रिएक्शन करने के बाद क्या बनाएगा, जिंक क्लोराइड, है ना। और यहाँ पर आ जाएगा आपका H2 गैस जो है वो आउट हो जाएगा, ठीक है ना। यानी कि हम यहाँ पर जिंक क्लोराइड के लिए यहाँ पर 2 यहाँ लिख देंगे और ये आपका यहाँ पर 2HCl आ जाएगा। तो यहाँ पर ये बैलेंस हो जाएगा, है ना, दोनों तरफ से। और ये हाइड्रोजन गैस आउट होगा तो हम इसे इस तरीके से एरो से शो कर देंगे, ठीक है, ताकि ये मालूम चलेगा कि ये हाइड्रोजन गैस आउट हो रहा है। इसी तरीके से हम और भी एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे कि आपका जिंक है और मान लीजिए यहाँ पर HNO3 लिख देते हैं यानी कि नाइट्रिक एसिड, ठीक है ना। तो HNO3 और नाइट्रिक एसिड हमने यहाँ पर रख दिया। तो इसमें फिर हम रिएक्शन कराएंगे, तब क्या होगा, देखिए रिएक्शन कराने पर यहाँ पर क्या होगा कि ये जो जिंक है ये जिंक नाइट्रेट के साथ अभिक्रिया करेगा यानी रिएक्शन कराएगा। और जिंक जो है नाइट्रेट के साथ अभिक्रिया करने के बाद ZnO3 प्रोड्यूस करेगा यानी जिंक नाइट्रेट आ जाएगा। और यहाँ पर जो आपका हाइड्रोजन गैस है वो हाइड्रोजन गैस यहाँ पर आउट हो जाएगा। तो यहाँ पर हाइड्रोजन गैस जो कि डुअल फॉर्म में होता है तो यहाँ पर आपको 2 ऐड कर देंगे यहाँ पर। तो इस तरीके से यहाँ ये बैलेंस हो जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर एक चीज़ और करेंगे, यहाँ पर जिंक नाइट्रेट के साथ मैंने यहाँ पर थोड़ी सी गलती की है, सॉरी इसके लिए। जिंक और NO3 है ना, यहाँ पर मैंने यहाँ पर 2 लगा देना पड़ेगा मुझे। तो अब यहाँ क्लियर हो जा रहा है कि जिंक जो है नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन कराने पर जिंक नाइट्रेट प्राप्त हुआ और हाइड्रोजन गैस आउट हो गया। तो हम इस तरह से यहाँ पर एरो लगाएंगे ताकि मालूम चलेगा कि ये गैस आउट हो रहा है। तो हमने यहाँ पर क्लियर किया, ये दूसरी और ये तीसरी एग्जाम्पल है और ये पहली एग्जाम्पल है। यानी कि मालूम ये चला कि किसी भी धातु को जब अम्ल के साथ रिएक्शन कराया जाता है तो वो सल्फेट बनाता है यानी वो लवण बनाता है और उसके साथ हाइड्रोजन गैस आउट होता है। तो ये मैंने इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश किया है। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।